वालेकुम वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका विद अली आज जो मैं आपके लिए कड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत कम वक्त में बनकर तैयार होती है और टेस्ट पे नो कंप्रोमाइज़। इसके लिए मैंने दो कप दही लिया इसमें जो है वो एक कप बेसन शामिल किया ये परफेक्ट जो है मेजरमेंट है इसमें नमक मिर्च और हल्दी शामिल करूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करना है कोई लम्स ना रहे इसको दही को लस्सी भी नहीं बनानी है लेकिन जो बेसन है उसकी भी गुटली ना रहे और दही भी अच्छे से स्मूथ हो जाए स्मूथ बैटर इसका हम तैयार कर लेंगे तो इसमें साथ साथ पानी शामिल करते जाएंगे ये तकरीबन तकरीबन मैं इसमें दो लीटर पानी शामिल करूँगी हमें अच्छे से कुक करना है कड़ी का मतलब ही यही होता कड़ी हुई कड़ कर के ये पकती है इसको टाइम लगता है लेकिन ये फिर भी जो आम हम बनाते हैं कड़ी उससे कम वक्त में बनकर तैयार हो जाती है तकरीबन एक घंटे में ये वी आई पी कड़ी जो है तैयार हो जाती है स्टेप बाय स्टेप अगर आप ऐसे बनाएंगे तो बहुत मज़े की बनकर तैयार होगी अब ये हमारा जो मिक्सचर था वो तैयार हो चुका था इसको मैंने देचकी में डाला अभी चूल्हा ऑन नहीं किया मैं इसको डालने के बाद मैंने इसका चूल्हा ऑन कर दिया और इसको जो है चम्मच की मदद से चलाती जाऊंगी क्योंकि इससे जो है वो दही फटना नहीं चाहिए अगर हम चम्मच रोक देंगे कुछ देर जब तक ये कड़ी पकने ना लग जाए तब तक बस हमें चम्मच चलाते रहना है इसमें ताकि जो है वो दही फटे ना इसमें दाने दाने ना आ जाएं इसके साथ साथ ही मैं जो है वो पकौड़ों की तैयारी कर लेती हूँ इसके लिए मैंने जो सामान चाहिए था वो तैयार कर लिए तो बस अब हम इसको साथ साथ जो है हम कड़ी को देखते रहेंगे और दूसरा काम भी साथ साथ करते रहेंगे ये देखें आलू लिए हैं मैंने ब्रिक ब्रिक जो इनको काटा हुआ है आप देख सकते हैं इसमें जो प्याज और हरा धनिया वगैरह शामिल करूँगी और साथ में शिमला मिर्च मैंने ली है और हरी मिर्च अदरक अदरक जो है वो पकौड़ों में आप शामिल करें टेस्ट इसका नेक्स्ट लेवल हो जाता है कुछ स्पाइसीज़ ऐड किए कैप्शन में मिल जाएंगे आपको और खुश्क धनिया इसको हम हथेली की मदद से जो है वो करेंगे इसकी जो हथेली की गर्मायश है ना इसका टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है तो अब कुंडी में भी कर सकती है लेकिन जो हाथों की वजह से जो गर्माश से इसमें टेस्ट आता है ना वो लाजवाब है तो क्रश करके हम हाथों की मदद से ये खुश्क धनिया शामिल करेंगे इसमें इसके बाद एक कप जो है मैं बेसन शामिल करूँगी इसमें और मैदा तकरीबन हाफ कप के करीब शामिल करने के बाद इसको अच्छे से मैं मिक्स करूँगी इसकी बाइंडिंग जो है वो अच्छे से होनी चाहिए हमें कड़ी में पकोड़े शामिल करने हैं बेसन थोड़ा सा कम लगा था मैंने इसमें शामिल कर दिया है हमें क्रिस्पी नहीं चाहिए थोड़े से इसमें जो है फ्लफ़ी होने चाहिए ये पकोड़े हमारे इसलिए क्वांटिटी जो है बेसन की थोड़ी ज़्यादा रखूँगी थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके तो इसको हम बैटर इसका तैयार कर लेंगे पकौड़ों का ये बहुत मज़े के बहुत खस्ता बनकर तैयार होते हैं आप वैसे भी आपने खाने हो बरसात का मौसम है तो आप इसको चाय के साथ इन्जॉय कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल शामिल करूँगी इससे जो हमारे पकौड़े अंदर से सॉफ्ट होंगे और बिल्कुल बाजार जैसा टेस्ट आएगा एक तरफ कड़ी हो रही है पक रही है उसको भी मैं देख रही हूँ साथ साथ और साथ साथ मैं पकौड़े कर लूंगे आपके जो कुकिंग टाइम अगर आपने कम करना है तो ऐसे ही हो सकता है आप साथ साथ काम करते रहें तो आपने जब अच्छा खाना चाहिए आपको तो जाहिर है आपको टाइम तो लगेगा उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है थोड़ी बहुत तो इंसान को इधर तेल गरम हो रहा है और ये हमारा बैटर मैंने कुछ देर रखा था फ्रिज में तो ये भी अब तैयार है इसको हम शामिल कर देंगे आप चम्मच की मदद से शामिल कर सकते हैं मैं हाथ से ही शामिल कर रही हूँ तो इसको हम फ्राई करेंगे बहुत कम वक्त में और बहुत मुझे तो इसका टेस्ट लाजवाब लगा जब आप ट्राई करेंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताया करें आपको जो है वीडियो कोशिश करती हूँ इजी इजी रेसिपी आपके लिए लेकर आऊँ कड़ी को भी चम्मच चलाते जा रहे हैं और हम और इधर मैं जो है कोडों को भी देख रही हूँ इनको फ़ौर नहीं अलर्ट पलट करेंगे इसकी कुछ देर के बाद पलटूंगी ताकि ये खुल ना जाए ये देखें एक साइड से गोल्डन हो चुके हैं अब दूसरी साइड से इनको पका लेंगे आप इसको पकौड़ों को फ्राई करने से पहले इसमें एक पिंच जो है वो मीठा सोडा शामिल कर दीजिएगा उससे भी ये काफ़ी अच्छे फूलते हैं सॉफ्ट होते हैं ऊपर से एक अच्छे बनते हैं ये जो हमारी कढ़ी है वो भी तकरीबन जो है वो पक चुकी है और ये पकोड़े भी साथ साथ हमारे हो रहे हैं तो आपने देखा अभी मैंने कढ़ी में जो है वो तड़का शामिल नहीं किया है वो बाद में करूँगी और वही इसकी मेन जो है वो स्टेप है इसका उसी से इसमें जो है वो जायका आएगा पकोड़े हमारे तैयार हो चुके हैं आपकी जो है हमारी वीडियो किस कंट्री से किस शहर से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा उस और उस शहर की जो है वो कोई डिश का नाम भी बताइएगा ताकि हम भी उसका टेस्ट जो है वो इंजॉय कर सकें इसके बाद जो है मैंने जो पकड़ों का ऑयल था उसी में से घी लिया उसको उसमें मैंने जो है प्याज शामिल कर दिया है ये कड़ी का जो है मैं तड़का तैयार कर रही हूँ आप देख रहे हैं ये कितनी पक पक के कितनी रह चुकी है तकरीबन जो है वो एक उंगली कम हो चुकी है ये और इसकी थिकनेस भी काफ़ी अच्छी हो चुकी है जितनी हमें चाहिए थी इधर प्याज ब्राउन करेंगे अच्छे से हम प्याज जो है हमारे फ्राई हो रहे हैं और साथ में जो कड़ी है वो भी हमारी तैयार हो चुकी है मैंने चूल्हा जो है वो बंद कर दिया है आप इसका कलर चेक कर सकते हैं इसका टेक्सचर चेक कर सकते हैं तो प्याज हम गोल्डन तकरीबन इसको करेंगे इससे जो गोल्डन अनियन चाहिए जो कड़ी में हमारा फ्लेवर आएगा तो इसको गोल्डन होने तक मैंने इसमें फ्राई किया है प्याज को इसके बाद मैं इसमें राई दाना शामिल करूँगी आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं है तो ज़ीरा शामिल कर दीजिएगा इसके बाद मेरे पास कड़ी पत्ता थे आपके पास ये पंसारी की दुकान से खुश्क भी मिल जाते हैं वो शामिल कर ये कड़ी में बहुत अच्छे लगते हैं इसके बाद मैंने गोल मिर्चें शामिल की हैं हरी मिर्चें और ज़ीरा शामिल किया है इसको भी हल्का सा मैं भूनूँगी चम्मच चलाते रहना है ताकि प्याज जो है हमारा ज़्यादा ना हो जाए इसका जो ये कलर है ना गोल्डन सा ये परफेक्ट कलर है इसके बाद मैंने कश्मीरी लाल मिर्च इसमें शामिल कर दिए ताकि इसका जो तरी है वो अच्छी से आप बन जाए तो अब ये तड़का जो है हमारी कड़ी में शामिल होगा और इससे जो इसका टेस्ट है वो नेक्स्ट लेवल हो जाएगा बहुत इजी रेसिपी है और बहुत मज़े की बनकर तैयार होती है आपको चस आ जाएगी ये देखें आप इसके तड़का शामिल करने के बाद इसका कलर चेक करें इसका टेक्सचर चेक करें इसके बाद मैं इसमें पकौड़े शामिल कर दूँगी ये और थिक हो जाएगी पकौड़े शामिल करने के बाद इसीलिए मैंने पकौड़े जो शामिल किए हैं वो चूल्हा बंद करने के बाद शामिल किए हैं अगर चूल्हा जलते हुए पकौड़े शामिल करूँगी तो वो पानी जो है कड़ी को और ड्राई कर देगा सोप कर देगा इसकी जो टेक्स्चर है वो खराब हो सकता है तो जब वो कड़ी पक जाएगी चूल्हा बंद करके फिर पकौड़े शामिल करेंगे तो ये देखें आप इसको गरम-गरम चपाती के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं, नहायत ही मज़ेदार चावलों के साथ तो कमाल है आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इससे हमारी हौसला अफजाई होती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू सो मच